प्यारे बच्चों, आपने हर्षय की मात्रा सीख लिया है। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें हर्षय का प्रयोग हुआ है। जैसे यह है किला, क में हर्षयी, ल में आकार किला। यह है रिया, र में हर्षयी, य में आकार रिया। यह है पिता, प में हर्षयी, त में आकार पिता। यह है गति, ग और त में हर्षय की मात्रा गति। यह है निशा, न में हर्षय की मात्रा, तालव्य श में आ की मात्रा निशा। यह है मिल, म में हर्षय की मात्रा और यह ल मिल। ये तो बच्चों हर्षय की मात्रा है। अब इसी मात्रा को जब हम थोड़ा लंबा खींचकर बोलते हैं तो उसे कहते हैं दीर्घई की मात्रा। इसका मैं आपको उदाहरण दे रही हूँ। ये देखिए, यह है क में दीर्घई की मात्रा ल। इसे हम कील नहीं कहते, इसे कहते हैं कील। यह है कील, क्योंकि क में दीर्घई की मात्रा लगी है। ठीक उसी ढंग से यह है र में दीर्घई की मात्रा, त में आ की मात्रा। इसे कहते हैं रीता। इसे क्या पढ़ते हैं? रीता। आगे देखिए, यह है प में दीर्घई की मात्रा, त में आ की मात्रा। इसे कहते हैं पीता। यह है पिता यानी पापा, और यह है पीता जैसे हम पानी पीते हैं, दूध पीते हैं। ठीक है। इसी ढंग से यह है ग में दीर्घई की मात्रा और त में आ की मात्रा। इसे पढ़ते हैं गीता। गीता नहीं कहते इसे, इसे कहते हैं गीता। यह है न में दीर्घई की मात्रा, ल में आ की मात्रा। यह है नीला। क्या है ये? ये है नीला। और ठीक उसी ढंग से यहाँ है म में दीर्घई की मात्रा और ल मील। यहाँ हमने क्या पढ़ा था? यहाँ हमने पढ़ा था मिल। कुछ हमें हाथ में आता है ना तो हम कहते हैं मिल गया, तो यह है मिल, लेकिन यह है मील। इसे जल्दी से बोलते हैं मिल, लेकिन इसे खींचकर, लंबा खींचकर बोलते हैं मील। तो एक बार हम इसे फिर से पढ़ेंगे। किला, कील, रिया, रीता, पिता, पीता, गति, गीता, निशा, नीला, मिल, मील। और ठीक इसी ढंग से देखिए बच्चों, एक ऐसा शब्द भी जिसमें हम हर्षय की मात्रा का भी प्रयोग कर रहे हैं और दीर्घई की मात्रा का भी प्रयोग कर रहे हैं। यह है ह में हर्षय की मात्रा ही, र, और अड़ में दीर्घई की मात्रा णी, हिरणी। तो ही का उच्चारण हम जल्दी से करते हैं ही, लेकिन णी का उच्चारण लंबा खींचकर करते हैं नी, हिरणी। तो इस तरह से बच्चों हर्षई और दीर्घई की मात्रा में थोड़ा सा अंतर होता है। तो आज आप क्या करेंगे? आज आप दीर्घई की मात्रा से 10 शब्द लिखकर मुझे दिखाएंगे। लेकिन बच्चों ध्यान रखिएगा, जो शब्द मैंने यहाँ प्रयोग किया है ना, उसे आप नहीं लिखेंगे। ठीक है? तो अब आप लिखना शुरू कर दें।